सारी यहाँ चाबियाँ ही चाबियाँ, हर तरीके की चाबी। यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्होंने प्लग इन कर दिया और मशीन स्टार्ट कर दी अपनी। यहाँ पे चाबी देखिए किस तरीके से कटिंग होगी। अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम बैक टू फरजान सफ़ी व्लॉग्स। आप सभी का स्वागत है फरजान सफ़ी व्लॉग्स में। और अभी मैं रेडी हो चुका हूँ और रेडी होने के बाद भाई तुम्हारा भाई जा रहा है सबसे पहले तुम्हारा भाई जा रहा है नोएडा दुकान पे चलते हैं। दुकान पे आज जो हमारे कारीगर है नदीम भाई वो छुट्टी पे हैं, तो भाई पापा फ़िलहाल दुकान पर अकेले हैं, तो चलते हैं दुकान पे चल के बैठेंगे थोड़ी बहुत देर। फिर जो भी होगा दिन में वो सब हम आपको अपने ब्लॉग में शेयर करेंगे। और जो भी वीडियो में नए हैं वो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बाकी चलते हैं नोएडा की तरफ। सो लेट्स गो। और अभी तुम्हारे भाई ने अपना शॉर्ट्स और एक कमीज़ पहन रखी है और हम निकल रहे हैं। और स्प्लेंडर के अंदर यार मेन बात ऐसी है कि स्प्लेंडर के अंदर ना फ्रंट वाली नंबर प्लेट नहीं है, तो रास्ते में शायद पुलिस वाले भी पकड़ लें, तो उसको भी देखना पड़ेगा। तो हम निकलते हैं बाहर। और तुम्हारा भाई अपनी गाड़ी दिखाता है बिना नंबर प्लेट के। अभी मैं नोएडा की तरफ लेके जा रहा हूँ। रास्ते में शायद पुलिस वाले भी पकड़ सकते हैं, बाकी रिक्स है तो इसके दुकान पे जाकर सही करते हैं अपनी गाड़ी को। मतलब ये नंबर प्लेट जो टूटा हुआ हिस्सा है ना, ये साथ में 2 वेल्डिंग के टच लगेंगे और ये सेट हो जाएगा। और आगे नंबर प्लेट टूटी हुई है, नंबर प्लेट चेंज करवा दूँगा मैं बाद में। ये देखो ना, ये हल्का हल्का टेढ़ा नज़र आ रहा है, ये हल्का फुल्का टेढ़ा ही है। फिर लगवा दूँगा मैं आगे नंबर प्लेट अपनी। बारिश पड़ रही थी तो इस वजह से तुम्हारा भाई घर पे आके वापस लेट चुका है। और अभी हमारा छोटू भाई भी आने वाले हैं। और ये देखो आ गए हमारी आवाज़ आ रही है और ये छोटू भाई आ रहे हैं। हाँ भाई, कैसा रहा दिन आज स्कूल का? बहुत बढ़िया। और ये भीग गए तो पूरे आज। ये देखो टप टप पानी गिर रहा है तो भी भाई के ऊपर से है भाई। ठीक हो? क्या हुआ बताओ आज? कुछ भी नहीं। मैं यार नोएडा जा रहा हूँ, भीगता हूँ चला जाऊँ नोएडा। चोट लग रही है उसका क्या? पिन्नी बांध के चले जाओ। अब यहाँ पे देख ही सकते हो मौसम कितना खतरनाक हो रहा है। बहुत सारे भीगा पड़ा, तुम्हारे भाई की गाड़ी भीगी रही है। और मैं पहुँच चुका हूँ नोएडा, बस थोड़ी सी देर में दुकान। बाकी मैं आपको मौसम ही दिखा रहा था कैसा मौसम हो रहा है यहाँ पे। दिल्ली में तो इससे भी तेज बारिश है, यहाँ पे भी हल्की हल्की पड़ रही है। बूंदा बाल्टी बस निकल होगी, जस्ट इसमें निकल आया जैसे बारिश बंद हुई। तो अब चलते हैं दुकान पे। अपनी दुकान पे, और दुकान पे आने के बाद भाई मौसम तो मैंने आपको बाहर का दिखाई दिया कि कैसा मौसम है क्या है। और मेरी बाइक का मडगार्ड आगे से टेढ़ा था ना, तो वो मैंने आपको दिखाया था अपनी वीडियो में। तो तुम्हारा भाई अपनी बाइक का ही वो सही करवाएगा। अभी यहाँ पे दुकान पे आ गया तो अपनी बाइक को ले गया। और उसके आगे की नंबर प्लेट भी टूटी हुई थी, तो नंबर प्लेट का जो वो केस है वो आपको आधी नंबर प्लेट तो टूट चुकी है। बाकी ये ना पीछे से भी टूट गई है, जो गाड़ी के अंदर फिट होती है ना, इस पर भी वेल्डिंग करनी पड़ेगी, तो वो भी फिट करवाएंगे। वहाँ पे देखो सामने मेरी बाइक खड़ी है और तुम्हारा भाई इसको सही करवा। जो टेढ़ा है वो निकाल दे। भाई तेरे बाल कैसे हो रहे राजेश? सही कर, खोल जल्दी से यार गाड़ी को। अब यहाँ पे गाड़ी की पत्ती उत्ती जो टूटी हुई थी ना मेरी गाड़ी की, ये पत्ती ये वेल्ड हो जाएगी। नंबर प्लेट की पत्ती जो यहाँ पे लगी हुई थी सामने, तो ये मैंने खुलवा दी है। और इसका मडगार्ड जो है टेढ़ा नज़र आ रहा है ना, देखो यहाँ पे तुम ध्यान से दिखाता हूँ, ये टेढ़ा नज़र आ रहा है, ये सीधा करवा दूंगा मैं अभी, क्योंकि इसकी शॉकर टेढ़े हैं। तो अभी अपनी दुकान पे ले आके इसको सीधा करवा देंगे। और ये अपना सारा औजार सब लिया है। कितनी देर में खोल देगा? बस अभी खोल रहा हूँ, 2-3 मिनट में। तो आप देख सकते हैं कितनी फुर्ती में कर रहा है आज। तेरी फुर्ती का राज क्या है आज है? तो यार बाल तेरे बेकार लग रहे हैं यार राजेश। ऐसा लग रहा तू बोला बाबा वो नहीं होते जो मतलब संन्यास ले लेते हैं। बाबा बन गया तू। तो अब ये गाड़ी खुलने के बाद फिर हम अभी की क्लिप कंटिन्यू करेंगे अपनी गाड़ी खुलने के बाद। और यहाँ से इसकी सॉकर रोड इसकी टेढ़ी है। जब से तुमने चैन में ये वाली भी टेढ़ी है। अब निकाली है, करवा ले, चेक करवा लो, चेक करवा लो। चलो चलते हैं दुकान पे और ये सॉकर रोड सीधी करवाने चलते हैं। और मौसम तुम देख सकते हो कितना बिगड़ा हुआ है यहाँ पे भाई। बारिश ही बारिश हो रही है सुबह से, और अब भी बारिश का सही मौसम। वो हैंडल की ना बोल टाइट करवा दे, सीधा करवा दे। हाँ मैं करवा दूँगा टाइट। यहाँ पे हम सॉकर रोड अपनी सीधी करवा रहे हैं, चाय बन जाएगी। और ये पूरी की पूरी काफ़ी फ़र्क दिखा रही है। दूसरी वाली हो गई, ये वाली वो सीधी कर दी उन्होंने। सॉकर रोड सीधी करवा के ला चुका है। और अभी मेरे बैक साइड में भी देख सकते हो, ये सब गाड़ियों की मार्केट है, ममूरा की कार मार्केट है ये। और यहीं भी है तुम्हारे भाई की दुकान सामने बैक साइड में देख सकते हो। कैलाश हॉस्पिटल नज़र आ रहा होगा।
यहाँ पे मेन सारी गाड़ियों का ही काम होता है। और अभी फ़िलहाल मैं आ गया था यहाँ पे, तो अपनी बाइक का भी जो मडगार्ड टेढ़ा था वो भी करवा रहा था मैं सही, जो मैंने आपको ब्लॉग में पीछे बता भी दिया था। बाकी मैं दिखाता हूँ सीधा मडगार्ड एक 100 करोड़ आपसे फिट कर रहा है सीधी करवाने से ना। मडगार्ड टेढ़ा है मेरा, वो मेरा सीधा करवा दिया मडगार्ड। और इसकी पत्ती भी मैंने वेल्डिंग होने के लिए दे दी थी, अब वो दुकान पे पड़ी है। और यहाँ पे इसका फाइनल हो चुका है, जो 100 करोड़ का टेढ़े थे वो मैंने सीधे करवाने के बाद अब साइड। अब इसकी ये चाबी और बची है, ये वाली चाबी आपको नजर आ रही है किस तरीके घिस चुकी है। ये चाबी टूटने ही वाली है क्योंकि एक्सीडेंट में फंस गई थी इसके अंदर, ब्लॉक के अंदर चाबी। तो ये चाबी भी मेरे को अब चेंज करवानी है, तो अब इसको हम चाबी बनवाएं चले। सारी यहाँ चाबियाँ हर तरीके की चाबी बनती है, गाड़ियों की, कारों की। और मैंने अपने शॉर्ट्स में पहले ही वीडियो डाली थी चाबियों की। क्या हुआ, कितनी देर लगेगी चाबी बनने में? चल ठीक है, आ जाएंगे। कितने रुपये लेंगे चाबी बनने में? मैं पैसे ही लाया। तो चलते हैं अंदर की तरफ, यहाँ पे प्लस्तर भी चल रहा है इनकी दुकान में, तो उसकी तो कोई बात है। चाबी क्या भाई यूनिवर्सल की बनाओगे या फिर जैसी इसकी हीरो की होती है वैसी बनाओगे? सेम तुम्हारी ऐसी बनाऊंगा सर, ऐसी बनाओगे सेम? भाई ये वाली बनवा, ऐसी वाली हीरो की, क्योंकि इसके पकड़ भी पीछे से सही है। हाँ नहीं यार, मैं तो अपनी ऐसी बनवाऊंगा, मेरे को मेरी ऐसी चाहिए, मुझे अच्छी लगती भाई दूसरी वाली। हाँ मेरे को तो हीरो वाली बनवाना। यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्होंने प्लग इन कर दिया और मशीन स्टार्ट कर दी अपनी। यहाँ पे चाबी देखिए किस तरीके से कटिंग होगी। यहाँ पीछे की तरफ जो दूसरी चाबी है उसके लिए साइड किया जा रहा है, और यहाँ पे कटिंग है। एक तरफ की तैयार हो चुकी है, अब दूसरी तरफ की बना रहे हैं। ये दोनों तरफ से सेम ही होती है चाबी का? वो जी भैया दोनों तरफ से सेम होता है। तो ब्लेड में तो आपको चेंज करने पड़ते होंगे, धार वार लगानी पड़ती होगी, ये वही चल रहे हैं? धार लगानी पड़ती है, धार लगानी पड़ती है। रेडी कर दिया ये टैंक को देखिए। और इसकी भी चाबी यही है ना सेम? हाँ जी। ये आप देख सकते हैं, ये कर रहे हैं भाई, आगे की तरफ से भी स्टार्ट हो रही है पूरी। जैसी पुरानी की थी ना वैसी सेम की बन गई है। और मशीन की कटिंग आपने देख ही ली है। इसके लॉक में दिक्कत लग रही है मुझे भाईजान। लॉक में दिक्कत लग रही है? चलो कोई नहीं, मेरी गाड़ी की बनाओगे अभी तो उसकी भी देख लेंगे। ये इसकी जेन्युइन चाबी है। हैंडल लॉक करो। लॉक में दिक्कत लग रही है। चाबी बना दी है इन्होंने भाई ने, और अपनी ही वाली बाइक की बनेगी चाबी। अब देखते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे पहले पुरानी चाबी लग रही है और इसे टाइट कर दिया अच्छे से। पुरानी चाबी लगाई स्मार्ट लग रहा हूँ, बाल वाल खराब हो गए। और यहाँ पर नई चाबी लगा रहे हैं। ये लगा दी नई चाबी। और यहाँ पे इसका साइज़ देखिए, वहाँ पे पीछे वो है ब्लेड सा, यहाँ पे ब्लेड आ गया और पीछे एक पत्ती है जिससे उसका साइज़ आ रहा है। अब इसी चाबी को पलट के लगा दिया और दोनों तरफ से सेम होती है। कल आनी है मेरे भाई, मशीन चलानी आनी चाहिए, तू भी चला लेगा। करंट मार रही और छू मशीन को लकड़ी के ऊपर रखी इसलिए रखी है, करंट ना दे, अर्थ ना दे। तू डायरेक्ट हाथ लगा रहा है? हाँ यार, मैं करके पकड़ रहा। तू भाई के नहीं देख रहा, प्लास्टिक भी पकड़ रखा बस। मैं कहता हूँ अब थोड़ी मार रही होगी करे ना। अब तो प्लग निकाल दिया भाई साहब, बारिश के मौसम में ले ले यार तू। बारिश के मौसम में भाई हर चीज़ ले लेती है। बारिश के टाइम में लेती है। हाँ बस। तो ये फाइनल तुम्हारे भाई की चाबी रेडी हो गई भाई, रेडी है। ऊपर फिनिशिंग कर दे रहे हैं फाइनल का, रेती वेती मार के बिल्कुल सेट कर रहे हैं इसका।
और इसको बाइक के अंदर चेक करेंगे। चलो भाई बिल्कुल सेट आई है। ये ऑन, ये ऑफ, ये लो हो गया। ये देखो कैंसिल टैंक है। पेट्रोल टैंकी भी सेट हो गई। बाइक की चाबी बन चुकी है और ये देखो बिल्कुल हीरो जर्मन जैसी लग रही है और इसके ऊपर मार्का भी हीरो जर्मन गई है। और अब हम चलते हैं दुकान पे। उसकी नंबर प्लेट थी वो भी रेडी हो चुकी है, तो वो भी किसी को बनवानी हो और किसी को बनवानी हो तो भाई से कॉन्टेक्ट कर सकते हो। बताओ भाई अपना एड्रेस। एड्रेस नोएडा कार मार्केट कैलाश के सामने, सेक्टर 66। सेक्टर 66 मामूरा। यहाँ पे आके आप कार की बनवा सकते हो और तरीके की बनवा प्लेट वाले के पास। और हम यहाँ पे बनवा रहे हैं नंबर प्लेट और अब दिखाते हैं नंबर प्लेट बननी है। यहाँ पे हमारी गाड़ी का नंबर डल चुका है DL7SCH और यहाँ पे मशीन है। यहाँ पे टेप लगा इसके ऊपर और ये सारे नंबर निकल के आ जाएंगे बाहर। अब इस तरीके से आधे नंबर उधर लग गए। तुम्हारा है नंबर प्लेट हो गई रेडी। यार ये तो इसका अभी से छूट रहा है, देखना। यहाँ पे अब तुम्हारे भाई की गाड़ी के अंदर नंबर प्लेट सब कुछ सेट हो गई तुम्हारे भाई की गाड़ी। और ये गाड़ी बिल्कुल जो भी इसमें था ना लगना था सब कुछ लग गया और गाड़ी जैसी पहले थी मेरी बिल्कुल वैसी हो चुकी है। मडगार्ड की अलाइनमेंट भी आ गई और वाइज़र की अलाइनमेंट भी आ गई। अब कुछ टेढ़ा नहीं है ना कुछ मेढ़ा है और नंबर प्लेट फाइनली मैंने कसवा दी है इसके अंदर। बननी है यहाँ पे नोएडा में और दिल्ली में भी काफ़ी ज़्यादा बारिश हो रही है, तो बारिश की वजह से ही अभी तुम्हारे भाई ने अपनी दोनों बाइकें स्प्लेंडर ये वाली सिल्वर वाली और ब्लैक वाली ये हमने दोनों अपनी गाड़ी दुकान के अंदर खड़ी कर दी है। और अब हम यहाँ से निकलेंगे अपनी कार से और मैं निकल चुका हूँ नोएडा से दिल्ली के लिए। और यहाँ पे भाई मौसम अभी ठीक नहीं है। मैं अभी गाड़ी के अंदर हूँ और बाहर अभी हल्की हल्की बारिश हो रही है, हल्की अभी बारिश हो रही है। और हम चलते हैं घर और घर चल के हम अपना ब्लॉग कंटिन्यू करेंगे। वो चल रहा है भाई सब पानी देखो पूरी गाड़ी भीगी पड़ी है चारों तरफ से। और 15 से 20 मिनट तुम्हारा घर पहुंच जाएगा। घर चल के ब्लॉग कंटिन्यू करते हैं। नहा चुका हूँ अपने घर और घर आने के बाद भाई यही सब था आज के दिन का सीन। और हम जहाँ गए और स्प्लेंडर की चाबी भी बनी है और चाबी में कितना खर्चा आया, चाबी में 80 रुपये खर्चा है मात्र। और 80 रुपये की का खर्चा और 50 रुपये नंबर प्लेट के। और वो तो भाई शॉकर रॉड वगैरह वो सब तो मेरा अपना काम है, वो दुकान पर मेरी अपने आप सीधी हो गई, तो वो तो मेरा फ्री ऑफ कॉस्ट ही मानो, फ्री ऑफ कॉस्ट ही है मेरे लिए। बाकी आपको भी अगर आपकी गाड़ी में कोई ऐसा डैमेज है आगे की तरफ तो आपके 100 रुपये शॉकर रॉड के लगेंगे और बाकी कूलिंग फिटिंग के जो भी लगे मिस्त्री जो भी ले आपसे वो आपके ऊपर है। बाकी थैंक यू फॉर वॉचिंग। और इंस्टाग्राम हैंडल आपको मेरा यहाँ पे मिल रहा होगा और साइड में आपको सब्सक्राइब बटन और सब कुछ आपको नज़र आ रहा होगा। बेल आइकन प्रेस करोगे तो आपको हमारी सारी नोटिफिकेशन जैसे हम वीडियो अपलोड करेंगे आपको मिलेंगी। बाकी भाई सब्सक्राइब कर दो, सपोर्ट करोगे तो यार और भी अच्छी वीडियो बना पाऊँगा मैं। और आई होप आप सभी को चैनल पसंद आ रहा होगा, वीडियोस पसंद आ रही होंगी। और थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड बाय बाय। मिलते हैं अगले व्लॉग में।